सबे हिजर में आए हो कुछ देर ठहरो तो सही सिर्फ दिल तोड़ने से क्या होगा अब इसे बिखेरो तो सही सास भी रोक देंगे तुम सीने पे उंगलियां फेरो तो सही और मजाल है कि मैं जिन्दा निकलाओं सलीके से बाहों में घेरो तो सही क्या करूं ऐसा जो तेरी जफा को वफा कर दे चला कोई तीर ऐसा जो जखम पुरानों में दर्द नया भर दे वो कहती भी रहती है कि कुछ तो लिखो मेरे बारे में पर लफ़ कहां से लाओं जो उसकी सादगी बयाँ करें एक और है कि महबबत ना करने की नसीहत दे के आप हमें बेहाल कर रहे हो आपने चखा भी नहीं स्वाद बता के कमाल कर रहे हो महबबत ना करने की नसीहत दे के आप हमें बेहाल कर रहे हो आपने चखा भी नहीं और स्वाद बता के कमाल कर रहे हो इधर आस्वों ने आँखों को लाल किया है इधर आस्वों ने आँखों को लाल किया है उधर आप हो की महंदी से हाथों को लाल कर रहे है हुनर जो कुछ सिखाए थे हमने बतोर हिफाज़त तुम्हें आज हमारे खिलाफ उन्हीं का इस्तेमाल कर रहे यूँ कोई कमी तो ना थी मेरी वफा में और आप हो की बेवफाई बेमिसाल कर रहे हो तेरे बाद कुछ भी ना बचा मुझ में ये जानते हुए भी आप मुझे धीरे धीरे हलाल कर रहे हैं दिल मेरा तूटा दर्द मेने सहा तो सहाब आप किस बात का मलाल कर रहे हैं कि शिकायत ना कल थी ना आज है तुमसे आप तो खाम खा बवाल कर रहे हैं एक और चेहरे की हम उन पे मरते हैं वो भी हम पे मरें ये फिजूल की जिद मत करना हम उन पे मरते हैं वो भी हम पे मरें ये फिजूल की जिद मत करना महबत है तुमसे तो सिर्फ महबत करेंगे गुलामी की उमीद मत करना महबत है तुमसे तो बस महबत करेंगे गुलामी की उमीद मत करना एक और ही मैं देख लेता हूँ ठीक है लास्ट है की बड़े बुजर्गों से पूछना दूरी किसे कहते हैं आज कल की दूरी कोई दूरी थोड़ी है बड़े बुजर्गों से पूछना दूरी किसे कहते हैं आज कल की दूरी कोई दूरी थोड़ी है और हर बार तेरी तरफदारी करूं महबबत है मेरी जान जी हुजूरी थोड़ी है हर बार तेरी तरफदारी करूं महबबत है मेरी जान जी हुजूरी थोड़ी है खुश हो मेरे साथ तो रहो गर खुश हो मेरे साथ तो रहो ऐसे कोई मजबूरी थोड़ी है और शायरी अपने शौक के लिए करता हूँ मेरा भी दिल तूटा हो जरूरी थोड़ी है एक और है कि शराब को तो लोग यूँ ही बदनाम किये जा रहे हैं उम्र कैद तो उन्हें भी होनी चाहिए जो सिर्फ आँखों से कतले आम मचा रहे हैं उम्र कैद तो उन्हें भी होनी चाहिए जो सिर्फ आखों से कतले आम मचा रहे हैं चत पर खड़े हुए सुभा से शाम हो जाया करती थी ये उन दिनों की बात है जब वो कपड़े सुखाने आया करती धल्यवाद